Good morning, students. This is our second part of today's English video. In the first part, we have done four small letters M, N, O, and P. And in this part, we are going to do some sound. So let's just begin with sound, the long E. Okay? So firstly, write down date on the top. 18th, 1, 2021. We are going to know the sound. We are going to learn about sound E. Okay. So this is the first activity in which there is a rhyme. Listen to your teacher recite the poem. Actually, there is a rhyme, but I'm gonna leave this because this rhyme is too long for you. So ye rhyme ma'am nahi kara rahi hai. Just leave it. Okay. And coming to the next activity. Activity number 2. Look, listen and see. Look at the picture. Try to tell what you can see. Then listen to your teacher and repeat after the sentences. So can you see there are four pictures. What the girl is doing? The girl is eating. And which picture is this? This is picture of our ear. In this, there is water and some eels. And in the next picture, we have some clouds and the picture of sun. Am I right? So, let's just read the sentences related to the picture. We eat with a spoon. तो इस सेंटेंस में क्या है? Eat. Eat. तो क्या साउंड निकला? E. We eat with a spoon. We listen to our ears. Ears. यहाँ पे भी क्या आया? E. There were 11 eels. क्या है यहाँ फिर से? Eels. In the pond, 11 eels. The sun rises in the east. जब जोर से हम बोलते ना E. तो वो क्या है? Long E का sound है. जैसे we eat. These are ears. Eels and east. Okay. Now turn the page. This is activity number 3. Picture story. Listen to your teacher and tell the story. Then tell the story to your partner. Okay, so I'm going to tell you the story related to the picture. आप वो स्टोरी सुनेंगे and then you can tell the same story to your parent. Okay? This is little Bo Peep. She has a flock of sheep. So she is a girl. She has flock of sheep. जब बहुत सारी sheep होती हैं तो वो क्या होता है? Flock of sheep. तो क्या साउंड है आपका? Sheep. E आया ना? Sheep. Beep. यहाँ पे भी E आया. The sheep eat the green grass. The sheep sleeps under the tree. तो the sheep फिर ये आया. The sheep eat the green grass. The sheep sleep under the tree. ये little Bo Peep है ये और इसके पास क्या है? Flock of sheep हैं. Sheep का पूरा एक group है, झुंड है. The Sheep eat the green grass. ये जो sheep है वो क्या खाती हैं? Green grass खाती हैं. The sheep sleep under the tree. और फिर कहाँ पे सोती हैं? Under the tree. यहीं पे tree के नीचे वो सो जाती हैं. Little Bo Peep takes the sheep back to the shed. और फिर उसके बाद ये इनको वापस इनके shed पे ले जाती है. ठीक है, ये Bo Peep है the girl. और ये किसको? बहुत सारी शीप्स हैं इनके पास जिनको वो कहाँ लाती है? ग्राउंड में लाती हैं. ये ग्रीन ग्रास खाती हैं और ट्री के नीचे सो जाती हैं, रेस्ट करती हैं. और उसके बाद ये कहाँ चली जाती हैं? वापस अपने शेड में. ओके, नाउ कमिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट एक्टिविटी, फाइंड द वे. हेल्प टू ईल फाइंड द वे अक्रॉस द पॉन्ड. सो This is an eel और इसे हमें कहाँ लेके जाना है? इसके यहाँ तक लेके जाना है, पूरा पॉन्ड क्रॉस करा के. तो आप कैसे लेके जाओगे? यहाँ से आपको स्टार्ट करना है. ओके, अपने पेंसिल से एंड ट्राई टू फाइंड द वे लाइक दिस. आपको सिर्फ इस व्हाइट वाले पोर्शन में ही जाना है. फिर आपको देखना है
कि अगर आप यहाँ से यहाँ गए तो यहाँ तो रास्ता खत्म हो जाएगा, तो नीड नॉट टू गो देयर, हम वापस इधर आएंगे, एंड वी विल गो लाइक दिस, और ऐसे करके हम जाते जाएंगे. ओके, दिस इज हाउ वी विल गो. ओके, सो यहां तक आने के बाद हम कहां जाएंगे? वी विल कम डाउन और फॉरवर्ड, नीचे आएंगे या ऊपर जाएंगे? नीचे नहीं आएंगे, अदरवाइज यहां पे तो रास्ता खत्म हो जाएगा, तो वी विल गो अपवर्ड. ओके, लाइक दिस, एंड यस वी आर गोइंग टू रीच, और ये हम बस पहुंचने वाले हैं. यस, अब यहां से हम कहां जाएंगे? इधर जाएंगे, इधर जाएंगे, तो वी विल गो दिस वे, एंड यस वी आर नियर टू द एंड पॉइंट, एंड दिस इज द इन पॉइंट. तो ऐसे ही आपको भी करना है, स्टार्ट पॉइंट से जाके इन पॉइंट तक पहुंचना है. ओके, नाउ टर्न द पेज फॉर द नेक्स्ट साउंड विच इज इस्ट. सो राइट डाउन डेट 18/1/2021. एक्टिविटी 1, सर्कल द पिक्चर्स, लुक एट द पिक्चर्स, से देयर नेम अलाउड, देन सर्कल द पिक्चर्स हुज नेम बिगिन विद स्ट. तो जो स्ट से स्टार्ट हो रहा है ना, उसमें उसमें हमें सर्कल करना है और बाकी को छोड़ देना है. तो ये क्या है? स्टार, स्ट से आ रहा है ना स्टार, तो सर्कल दिस वन. दिस इज अ जार, तो ये स्टार से है क्या? नो, तो नो नीड टू सर्कल दिस वन. दिस इज स्टिक, तो ये भी स्टिक, स्टी से हो रहा है ना, सो सर्कल दिस. बुक, तो बुक तो नहीं है स्टी से. स्टोन, स्टोन है ना स्टील, स्टोन. एंड स्टेयर्स, यहां पे भी क्या आया? स्टेयर्स, सर्कल दिस वन. ओके, नाउ कमिंग टू द एक्टिविटी नंबर 2, एक्टिविटी पोयम. Listen to your teacher recite the poem and repeat after your teacher with accent. Stop birdie stop, once I saw a little bird come hop hop hop, so I cried out little birdie please stop stop stop. I ran up to him and said please stay and play with me, but he shook his teeny head and flew high up onto a tree. राइम किसके लिए था? स्टॉप बर्डी स्टॉप ना. मैं एक बार एक गर्ल ने स्टॉप कर रही थी बर्ड को, बट बर्ड डिडंट स्टॉप. ओके, सो आई एम गोना सिंग दिस अगेन. वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड कम होप होप होप, सो आई क्राइड आउट लिटिल बर्डी प्लीज स्टॉप स्टॉप स्टॉप. I ran up to him and said, please stay and play with me, but he shook his teeny head and flew high up into a tree. तो ये राइम बस आप सुन लेना, और अगर आपको लर्न हो जाए तो कर लेना. Now turn the page for further activity, activity number 3, guess the words. Look at the pictures, their name start with st sound, write letter st in the blank. हमें सारे ब्लैंक में क्या लिखना है? एस टी लिखना है, तो ये हमने लिख दिया एस टी. और ये क्या है? ये है स्टैंप, ऐसे करके हम स्टैंप लगाते हैं किसी चीज में, तो दिस वन इज स्टैंप. ओके, स्टैंप. फिर ये क्या है? स्टेयर्स, व्हाट आर दीज? स्टेयर्स. और हमें यहाँ पे भी क्या करना है? एस टी लिख देना है, तो क्या हो गया ये? स्टेयर्स. व्हाट इज दिस? स्टेज, स्टेज, एस टी से स्टार्ट होता है स्टेज. एंड लास्टली देयर आर सम स्टोन्स, तो ये भी एस टी से स्टार्ट हुआ, तो क्या हो गया? स्टोन्स, एस टी स्टोन्स. तो ये आप एस टी लिख लेना इस पेज में. और लास्टली जो है आपकी एक और एक्टिविटी है, जिसमें आपको इन सारे स्टार्स को कलर करना है, जो कलर आपको पसंद हो, कलर द स्टार ऑफ योर चॉइस, एंड एट लास्ट Count these stars and circle the color correct number. यहाँ पे जितने stars है ना, उन number को आपको circle करना है. तो अभी हमने कौन कौन से दो sound किए थे? E sound and ST sound. तो इनसे regarding जो भी worksheet है, जो भी activities, उनको complete कर लेना, और फिर photo click करके मेरे को send कर देना. Okay? Meet you in the next video. Good day.